दोस्तों, आज होगा दो ट्रैक्टर के बीच टोचन का खतरनाक मुकाबला। एक तरफ है निशु भाई का टोचन किंग और दूसरी तरफ है गुरुवीर भाई का महिंद्रा ट्रैक्टर। दोनों भाइयों के ट्रैक्टर टोचन के लिए तैयार थे। टोचन करने से पहले निशु भाई के फ्रेंड सब्सक्राइब करो, गुरुवीर के फैन लाइक करो और फिर दोनों ट्रैक्टरों का टोचन चला और अपना टोचन किंग कहां दबने वाला था, उसने महिंद्रा को एक ही राउंड में हरा दिया। फिर गुरुवीर भाई थार से टोचन करने के लिए बोलने लगते हैं। थार से टोचन हुआ और थार ने गुरुवीर भाई के महिंद्रा को टोचन से हरा